अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, एफएन पाकिस्तान चैनल में आपको खुशामदीद। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो इसको जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। आज की इस वीडियो में बात करना चाहेंगे जो ब्रिटिश एयरलाइन का एक प्लेन था, वो अभी रिसेंटली कुछ दिन पहले परिंदों के एक हमले से दो चार हुआ। हुआ यूं कि कुछ परिंदे थे जो कि अपनी रूटीन से चाहे उड़ रहे होंगे या वो अब सर्दी का मौसम है, देखें वो एक इलाके से दूसरे इलाके भी चले जाते हैं, तो हो सकता है उस वजह से ये काफ़ी ज़्यादा परिंदे हैं जिस तस्वीर में देख सकते हैं। तो वो टकराए पर जहाज़ के साथ, जिसकी वजह से जहाज़ को काफ़ी नुकसान पहुंचा। आप तस्वीरों में देख सकते हैं जहाज़ क्योंकि इतना मजबूत नहीं होता, एल्यूमिनियम का बना होता है। काफ़ी ज़्यादा ही इसकी बारीक जो मटेरियल होता है, जो इसकी कवरिंग होती है, काफ़ी बारीक चीज़ से की जाती है ताकि जहाज़ काफ़ी हल्का हो। तो देखें जहाज़ के जगह जगह पे सुराख किए, काफ़ी परिंदे तो अंदर भी चले गए जहाज़ के, लेकिन पायलट ने बड़ी मुश्किल से जहाज़ को लैंड किया और कामयाबी से उसने लैंड किया जहाज़ को। सारे मुसाफिर महफूज रहे। यही वजह है कि एयरपोर्टों के करीब ये जितने भी जेट जहाज़ होते हैं, आपने सुना होगा कि जेट जहाज़ भी गिर जाते हैं, परिंदे के लगने से जेट जहाज़ गिर जाते हैं। इतना मिलियन डॉलर्स का जहाज़ एक छोटे से परिंदे को नहीं बर्दाश्त कर सकता। तो जहाज़ क्योंकि इतने मजबूत नहीं होते, जैसे मैंने बताया आपको। इसी वजह से एयरपोर्टों के करीब ये आबादियों से दूर थोड़ा बनाया जाता है, और जितने भी जो जंगलात हैं उनसे थोड़ा सा दूर बनाया जाता है, क्योंकि परिंदे यहाँ पर घोंसले बनाते हैं, जिसकी वजह से इनको नुकसान पहुँचता है। ये थी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। शुक्रिया।